हाय गाइस, लास्ट 24 आवर 48 आप मेरे को बहुत सारे मैसेज आ गए। सर पेमेंट हो गया लेकिन वो कंफर्मेशन नहीं दिखा रहा, दिए नहीं दिखा रहा, वो नहीं दिखा रहा। एंड दिस इज अ वेरी वेरी कॉमन प्रॉब्लम विद ऑलमोस्ट एवरी एग्जाम। इट हैपन विद ऑलमोस्ट एवरी एग्जाम। फाइन, सो हाई जस्ट मेरे को ना देख के उसकी ये मूवी का सीन याद आ गया कि पेमेंट वाला ले लिया लेकिन काम नहीं किया। तो उसने बोला था वो आपका काम करेगा। इफ यू रिमेम्बर द सीन, उसने कहा था आपका काम करेगा, ठीक है। बोलता ही तो नहीं है। डीटी वाले, कैट वाला, सेम प्रॉब्लम। कैट हेल्प डेस्क वाले रिप्लाई तो नहीं करते हैं। ओके गाइस, इफ यू आर ऑन अ सीरियस नोट, इफ यू हैव डन योर पेमेंट एंड द पेमेंट इज स्टॉप्ड, फाइन, तो आप हेल्प डेस्क को कांटेक्ट करो। बट उनका रिप्लाई बहुत लेट आने वाला है एंड ट्रस्ट मी यार, इट कैन बी वेरी डिमोटिवेटिंग एज वेल। फाइन, आई गिव सिंपल एग्जांपल ऑफ अ स्टूडेंट। वो पीछे पड़ी थी। शी यूज्ड टू कॉल हेल्प डेस्क एवरी डे। आई एम टॉकिंग अबाउट द कैट एग्जाम। डेली हेल्प डेस्क को वो शी यूज्ड टू मैसेज, ईमेल, कॉल, व्हाटएवर दे सेड शी डिड एवरीथिंग दे आस्क फॉर। फाइन, उसने केस करने का बोला, उसने कंज्यूमर कोर्ट में भी अपील डाला, ये है वो है। देन 3 डेज बिफोर द कैट एग्जाम, इमेजिन 3 डेज बिफोर द कैट एग्जाम शी गॉट द एडमिट कार्ड। बट बाय द टाइम उसका पूरा एनर्जी वॉज गॉन यार। तुम 3 दिन पहले तक तुम्हें ये नहीं पता कि तुम एग्जाम दे पा रहे हो या नहीं दे पा रहे हो, देन ऑल द एनर्जी इज गॉन। सो माई एडवाइस इज वेरी सिंपल। ओके, देट फर्स्ट ऑफ ऑल लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड कि वाई दिस पेमेंट फेलियर थिंग कम। यू आर गोइंग टू गिव द पेमेंट टू डी टी, राइट? फॉर एग्जाम्पल द गवर्नमेंट। नाउ देर अ थर्ड पार्टी इन्वॉल्व। सेम थिंग हैपन विद सीटिंग साइट एज वेल। I can't take a payment directly from you. You have to pay to a third party. It can be PayU, it can be a bill desk, it can be CC venue, it can be any other third party who will then transfer to the government account. Then government account will give the confirmation to them and they will give us the confirmation to us. So there are 4 stages involved. Me to the bill desk or third party. Third party to the government, number two. Number three, government confirmation back to the third party and third party confirmation back to us. Anywhere, if there's a system error, anywhere where there's a network issue in any of these 4 links, your payment confirmation will not come to you. Okay? Don't worry, your money is safe. Mere saath fraud hua tha, mere account se 2.5 lakh rupaya gaya tha. 2,50,000 rupees was gone from my account and my dad told me, go, enjoy, watch a movie because every penny is insured. तो आपका जो पैसा गया है वो वापस आ जाएगा. Don't worry about that. So my advice to you is, if you want to wait, yes, you can wait for a couple of days. Fine, you can wait for reply from DT whether they have received the payment or not. The same thing happens with seating as well. So my recommendation to you is call us, get a confirmation whether the payment is received or not. If they not receive the payment, we have not received the payment, you will get the money back into your account. Even if you are paid, you can get the money back. All you have to do is you have to write a letter to the bank. Anyway, that's not the main concern, my main concern. My main concern is to give the exam. So for that, my advice is very simple. Please fill the form again. Theek hai? 2 din wait kar lo. Chahiye toh. Step number one, wait for a couple of days. Communicate, mail chain, wo game khel lo. Mail, SMS, SMS, mail, mail khel lo. With the governing authority, otherwise fill the form again. Fine. Worst case, what? Yeah, you will lose your money. 2,000 rupees waste jayega na. But that is all insured, and you can get back that money. Okay. So wait for 2 days. Fill the form again. Inform your bank about that. Your bank is the main party. ठीक है. Trust me, guys. I've seen cases where the money उनके account में जाने के बाद भी हमने वापस ले लिया. Okay. ऐसा भी हो सकता है. यस, यू कैन गेट द मनी बैक. इट्स अ लॉन्ग प्रोसेस. डोंट वेट फॉर दैट कि पहले वो पैसा वापस आएगा, मैं फिर फॉर्म भरूंगा. भैया इतना वेट मत करो. ऐसा ना हो कि उस चक्कर में आके तुम्हारा लास्ट डेट ही निकल जाए. ओके, सो डोंट वरी अबाउट दैट. दोज हू पेड द मनी, डोंट वेट फॉर दैट कि वही मनी आप रीयूज कर पाओगे. अब प्लीज, माई एडवाइस इज प्लीज दोबारा पे करके सबमिट कर दो. इफ देर इज नो कम्युनिकेशन विद डी टी और कैट फीचर फॉर्म यू आर गोइंग टू फिल, ठीक है, चलेगा. अदरवाइज दोबारा पेमेंट कर दो एंड दैट मनी यू कैन क्लेम बैक. टू टॉक टू योर बैंक एंड योर बैंक विल डू ऑल द रिक्वायरमेंट्स. ओके, ऑल द बेस्ट. ट्रस्ट मी गाइस, अपार्ट फ्रॉम योर नेम
एंड योर जेंडर, मोस्ट ऑफ द डेटा इज इररिलेवेंट. आपको वैसे भी दोबारा फॉर्म भरना ही पड़ेगा. सेम फॉर द कैट एग्जाम, यू आर 10-12 मार्क्स दिस एंड दैट, सीटी आल्सो, डोंट वरी अबाउट दैट यार, वो बाद में एनीवे यू हैव टू रीफिल, दे आर गोइंग टू री मेक यू फिल ऑल द डेटा अगेन. सपोज फॉर कैट आल्सो सेम थिंग, इवन इफ यू गेट अ कॉल फ्रॉम आईएमई अहमदाबाद, यू टू फिल ऑल डिटेल्स अगेन. देन माय पॉइंट इज, तुम सीधा एक ही बार लो ना, व्हाई यू आर टेकिंग द डेटा दो दो बार. एनीवे दैट पार्ट ऑफ द लाइफ, ओके, कुछ कर नहीं सकते. सो डोंट वरी अबाउट द पेमेंट, योर पेमेंट इज सेफ, यू विल गेट द money back, but that's not our main concern. The main concern is ability to give the exam. So you can give the exam, for that you might have to form again. So wait for a couple of days, otherwise fill the form again. All the best.